स्टाइलिंग टेक्स्ट को कंसिस्टेंट बनाने के लिए आपको मुख्तलिफ प्रॉपर्टीज अप्लाई करने की सहूलत देता है वो भी सिर्फ एक ही क्लिक के साथ हर एक सिफात पे तब्दीलियां करने के बजाय आप पैराग्राफ स्टाइल इस्तेमाल करें जिससे आप अपने मतन का साइज और उसका फॉन्ट एक ही जगह पर बदल सकते हैं आप बनाए हुए डॉक्यूमेंट में स्टाइल इस्तेमाल करते होंगे लेकिन क्या आप वैसे ही स्टाइल इस्तेमाल करना चाहेंगे जो आपने दूसरे डॉक्यूमेंट में बनाए थे तो बस अब ये देखें स्टाइल्स को फिर से बनाने के बजाय आप सिर्फ स्टाइल्स नोट करने वाला तरीका इस्तेमाल करके पैराग्राफ स्टाइल्स को डेस्कटॉप पब्लिशिंग एप्लीकेशन में आराम से शेयर कर सकते हैं पुराने इन डिजाइन डॉक्यूमेंट से लेकर नए इन डिजाइन डॉक्यूमेंट तक इन डिजाइन डॉक्यूमेंट में पैराग्राफ स्टाइल्स कैसे लोड करते हैं सबसे पहले आप तो वो ट्यूटोरियल जरूर देखें जिसमें मैंने समझाया है कि पैराग्राफ स्टाइल कैसे बनाते हैं अगर आप दिलचस्पी रखते होंगे तो उसका प्ले लिस्ट मेरे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है पहले तो आपको पैराग्राफ स्टाइल्स पैनल खोलना होगा विंडो पे जाए स्टाइल्स और पैराग्राफ स्टाइल्स नहीं तो फिर शॉर्टकट की दबाएं F11। फिर पैनल पे ऊपर कोने पे ये देखें ये तीन लकीरें जो कि हैमबर्गर की सूरत में हैं। इधर क्लिक करें इधर से लोड पैराग्राफ स्टाइल्स को लें। फिर जिस डॉक्यूमेंट के पैराग्राफ स्टाइल आपको चाहिए उस इनडिजाइन डॉक्यूमेंट को ढूंढें उसे खोलें फिर इन डिजाइन वो सब पैराग्राफ स्टाइल्स आपके लिए खुले हुए इन डिजाइन डॉक्यूमेंट में कॉपी कर देगा इन डिजाइन आपसे पूछेगा कि इन पैराग्राफ स्टाइल्स को सिलेक्ट या डिसलेक्ट करें इस सूरत में अगर आप सिर्फ कुछ पैराग्राफ स्टाइल्स इंपोर्ट करना चाहते होंगे जैसे कि टीओसी स्टाइल्स आपको सिर्फ इस ऑप्शन को अनचेक करना होगा ध्यान में रखें एक मरतबा आप दूसरे डॉक्यूमेंट से पैराग्राफ स्टाइल्स इंपोर्ट कर देंगे फिर जो भी स्टाइल मतलब मौजूद है और फिर जब आप दूसरे डॉक्यूमेंट से वैसे ही नाम के हेडिंग वन स्टाइल इंपोर्ट करेंगे तो इस मौजूदा डॉक्यूमेंट के हेडिंग वन के एट्रीब्यूट्स हेडिंग वन स्टेज में तब्दील हो जाएंगे अगर आप यह नहीं चाहते तो आपको सिर्फ इन डिजाइन डॉक्यूमेंट में इसको मुख्तलिफ नाम से कॉपी करने की इजाजत देनी होगी फिर आपके डॉक्यूमेंट में वो सारे स्टाइल्स आ जाएंगे चले तो इसको एक मरतबा रिवाइज करते हैं इस एक्सरसाइज के जरिए आप पैराग्राफ स्टाइल्स डॉक्यूमेंट डाउनलोड करें जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है नया इन डिजाइन डॉक्यूमेंट बनाए अगर आप नए इन डिजाइन डॉक्यूमेंट को बनाना सीखना चाहते हैं तो वो ट्यूटोरियल मैं जल्दी पोस्ट करूंगा अब गूगल पर जाए सर्च करें इस वेबसाइट को खोलें नीचे स्क्रॉल करें इधर दो लिखें और लोरेम मिशन पैराग्राफ को जेनरेट करें आपको ये दो पैराग्राफ मिल जाएंगे इस टेक्स्ट को कॉपी करें इन डिजाइन पे जाएं, टाइप टूल इस्तेमाल करके इधर बॉक्स बनाएं, ठीक इस तरह शॉर्टकट की है टी इस टेक्स्ट फ्रेम पे उस मतन को पेश करें चलें तो इन पैराग्राफ्स पे हेडिंग्स, सब हेडिंग्स और बॉडी टेक्स पैराग्राफ बनाते हैं इधर क्लिक करें और एंटर करें इसके अगली लाइन को सब हेडिंग बनाता हूं एंटर दबाता हूं इस उत्म को हेडिंग बनाता हूं एंटर दबाता हूं अगली लाइन को सब हेडिंग एंटर करता हूं इन सब पे पैराग्राफ स्टाइल्स अप्लाई करता हूं तो जो डॉक्यूमेंट आपने पहले डाउनलोड किया था उन पैराग्राफ स्टाइल्स को यहां इंपोर्ट करते हैं सबसे पहले पैराग्राफ पैनल शॉर्टकट की है F11। अब इधर से ऊपर कोने में इन तीन लकीरों पे क्लिक करें फिर लोड पैराग्राफ स्टाइल्स को लें। तो जिधर आपका फाइल डाउनलोड हुआ था उस फाइल को लें मैं अपने डाउनलोडेड फाइल्स डाउनलोड फोल्डर में रखता हूं यह है वो फाइल इसको लें और इसे खोल फिर आपको, इस की लिस्ट मिल जाएगी जो आपको इंपोर्ट करने का कहेगा अगर आपको सारे स्टाइल्स चाहिए तो चेक कॉल को लें और ओके कर दें। अगर आपको सिर्फ कुछ स्टाइल्स चाहिए फिर आपको इन सब को अनचेक करना होगा और फिर अपने पसंद के स्टाइल्स को चेक करना होगा मुझे ये सारे स्टाइल्स चाहिए तो मैं चेक कॉल करता हूं फिर ओके करता हूं अब इन सब पे पैराग्राफ स्टाइल अप्लाई करता हूं देखें आपका काम हो गया है ये कितना आसान है अगर आपको कोई भी मसला पेश आए तो नीचे कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा मैं आपको जरूर करूंगा। आप मुझे ईमेल पर भी रहा कर सकते हैं जवाब सुमरो वन नाइन एट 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 जी मेल डॉट कॉम आप मुझे मेरे फेसबुक पेज पे भी मुझे रहा कर सकते हैं जवाब सुमरो और इंस्टाग्राम पेज पे भी मैसेज कर सकते हैं जवाब स्टूडियोज मुझे उम्मीद है कि ये ट्यूटोरियल आपको में, देखें जब तक आप इसमें पक्के ना हो जाएं। अगर आपने मुझे नहीं किया तो अभी ही करें अगर ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया तो लाइक बटन जरूर दबाएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें अगर आप मेरा कोई भी ट्यूटोरियल मिस नहीं करना चाहते तो यकीनी बनाएं कि नोटिफिकेशन बेल आइकन पर आपने क्लिक किया हो मैं आपसे नए ट्यूटोरियल में मिलूंगा आप सब अपना ख्याल रखना हाफिज़